अभी ना मैंने किसी की वीडियो देखी और उन्होंने ना अपने डिस्पैच होने वाले ऑर्डर्स की वीडियो लगाई थी, जो कि माशाल्लाह माशाल्लाह ये बहुत बड़ी तादाद में ऑर्डर्स थे। अच्छा, वो वीडियो देख के जहाँ मेरे और आपके दिल से माशाल्लाह निकलता है, वहाँ कहीं ना कहीं हमारा दिल अंदर ही अंदर बैठ जाता है कि यार हमारी बारी आएगी भी कि नहीं आएगी। यही ना हो हमारा बिजनेस ऐसे ही रह जाए, हमें सक्सेस ही ना मिले, हम किस्मत के हाथों ही रह जाए कि अब तो हमारी किस्मत ही ऐसी हो। ये सब चीज़ें मेरे और आपके हम सब बिजनेस के दिल में आती हैं। अच्छा, वो देख के ना मैं फ़ौरन इंस्टाग्राम पे अभी गई थी, मेरा दिल थोड़ा खट्टा हो गया था। तो ना वहाँ पे एक पोस्ट आई। अब वो पोस्ट रीज़न थी कि मैं ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ। उस पोस्ट पे लिखा हुआ था कि